That one vegan friend in every group. All right. Do you have any vegan options? I'll have a meat burger. Okay. Or pani? Sure. Thank you. Nothing else to drink. No, I'm a totalitarian. You mean teetotaler? Yeah, I said that only, right? मैं 2 साल से vegan हूँ. And I think हमारी world की जो हालत है, veganism is even more important. क्यों ऐसा क्या नया हो गया वर्ल्ड में? वकील फीनिक्स की स्पीच नहीं देखी क्या ऑस्कर्स में? हम एनिमल्स को मार रहे हैं. उस बेबी जिसकी माँ ने उसे पैदा किया, उससे तो कोई नहीं पूछता कि उसके कास्ट के साथ क्या करने वाले हैं. उस बेचारे जानवर की ममता का क्या होगा? जानवर की ममता?